अच्छाई का स्वाद तो आज लिया ही नहीं। देखो दोस्तों, अब हवा खराब है, पोल्यूशन है, उसे तो हम एकदम ठीक कर नहीं सकते, पर कुछ अच्छा जरूर कर सकते हैं। तो बस रोज सुबह शाम अच्छाई का स्वाद लो और 16 ऑर्गेनिक हर्ब्स की ताकत से अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करो।